इस वॉशिंग मशीन में बहुत तेज़ी से आवाज़ कर रहा है और इस तरीके से आवाज़ कर रहा है जैसे लग रहा है कि जनरेटर चल रहा है, कस्टमर का कहना है। और ये देखिए मैंने मशीन चलाया है, अब इसको देख रहे हैं बहुत तेज़ी से आवाज़ हो रहा है। अब इसमें चेक करते हैं आखिर ये प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है। ठीक है, इस पीछे वाले कैप को हटा लेंगे और हटाने के बाद यहाँ पे देखेंगे कि मोटर के पास में कहाँ से दिक्कत आ रही है। अरे ये देखिए यहाँ पे ये चीज़ इसमें पड़ा हुआ था जो कि नहीं रहना चाहिए, मोटर के पास में था। इसको हटा देंगे तो आवाज़ आना बंद हो जाएगा। ये ट्रांसपोर्टेशन में उसके साथ में लगा होता है।